दोस्तों भीम एक बार गाय के साथ खेल रहा होता है, तभी उसको लड्डू की खुशबू आती है और उसे गुदगुदाने लगती है। तभी वह देखता है कि टुनटुन मौसी लड्डू लेके जा रही हैं। तभी उनके पीछे लग जाता है और भीम दौड़ रहा होता है। तभी सामने से भेड़ों का झुंड आ जाता है। तभी भीम नहीं देख पाता है, वह देसी जुगाड़ लगाता है, पेड़ में बांध के उड़ जाता है। तभी वह पेड़ से जाके टकरा जाता है और वह नीचे आ जाता है। अभी वहाँ कालिया आ जाता है और अपने चड्डी में से एक औजार निकालता है। तभी वहाँ पे भीम आता है और उसे टकरा जाता है। औजार तो ऊपर उड़ जाता है, फिर आके उसी के सर पे लग जाता है और उसके सर पे लड्डू निकल जाता है। तभी बंदर टुनटुन मौसी का लड्डू बदल लेता है। भीम उसे देख रहा होता है। भीम बंदर के पीछे लग जाता है, मेरा भीम कहाँ मानने वाला, और बंदर को चिढ़ा ही रहा होता है। तभी बंदर चिढ़ाता है और गिर जाता है। भीम लड्डू वहाँ से लेके भाग जाता है।